हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल वंस अगेन। आज मैंने गया था जंगल पे जाके मैंने चिड़िया को हल्का सा मैंने वीडियो शूट किया है। कि देखिए गाइस, देखने में कैसा लग रहा है। देखिए गाइस, ये प्यारी सी ये चिड़िया को नाम क्या रखना है आप लोग बोलिए कमेंट पे। बाय बाय। देखिए गाइस, बोल जिरली मसाले वाला नहीं इससे कर सकता। तू भी नहीं को ngabut पर दिन पर दिदीले पर ही खोल दी दीदी तो घर में मसाला डेली